बड़ खबर पानीपाग को नहीं आउ किछि नुआ अपडेट। लघुचाप सक्रिय आहरी 5 दिन प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। 16 जिला को अति प्रबल वर्षा नहीं येलो वार्निंग जारी। सेपटे कटक भुवनेश्वर भासीबो पानी रे। हेलो फ्रेंड्स मु सकते आपण देखुचंती आजिर ताजा खबर। तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजिर वीडियो रे आपण माने जानि परिबे। तेबे आपण माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्व वीडियो गोटे लाइक करे सहित अलग सांग साथी मान को वीडियो को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल रे नुआ वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे ओडिसा रा मध्यभाग और पार्श्ववर्ती अंचल रे सक्रिय रहिछि सुष्ट लघुचाप। यार प्रभाव रे राज्यर अधिकांश जिले में वर्षा जारी रही। तेबे आगकु मध्य अधिकांश जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। सेहीपरि आउ किछि जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हो पारे बोली भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पूर्वानुमान करिछे। तेबे भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग केन्द्र पक्षरु जारी होइतबा बुलेटिन रे कहा जायछि जे आज कोरापुट मालकानगिरी नवरंगपुर नुआपड़ा कलाहांडी कंधमाल बलांगीर गजपति और नयगढ़ जिले में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो। एही समय 7 ରୁ 20 सेंटीमीटर पर्यंत वर्षा होई पारे। सेथिबे ऑरेंज वार्निंग जारी करे जायछे। सेहीपरि रायगड़ा गजपति खोर्धा पुरी कटक जगतसिंहपुर बौद्ध सोनपुर बरगढ़ अनुगुल ढेंकानाल और केन्दुझर जिले में 1 ରୁ 2ଟି स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा हेबो। एथि सहित सबु जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर जाए वर्षा हो पारे। याकु दृष्टि रखी केन्द्र पक्षरु एही सब जिला गुड़िक येलो वार्निंग जारी कर जायछि। सेहीपरि आज राति सुधा मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम नवरंगपुर कलाहांडी कंधमाल बौद्ध पुरी खोर्धा नयगढ़ जगतसिंहपुर नुआपड़ा बलांगीर और बरगढ़ जिले में 1 ରୁ 2ଟି स्थान में प्रबल अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। एसबू जिले में 7 ରୁ 11 सेंटीमीटर वर्षा रेकर्ड कर येलो वार्निंग जारी करिछि पानीपाग विभाग। सेपटे कटक भुवनेश्वर रे अति प्रबल वर्षा नहीं सतर्क सूचना। पानी रे भासीबो 2ଟି सहर। तबे एथरा वर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं नुआ अपडेट। पुणी देखाबो आगामी एक नुआ वीडियो रे। से पर्यंत मो रहिली जय जगन्नाथ।